वेलकम टू माई न्यू वीडियो गाइस। तो मैं आज आप लोग के बीच में लाया हूँ बुलेट स्टैंडर्ड। आप लोग देख सकते हैं, दिखा दीजिए थोड़ा। BS6 है ये, और ये है एक BS4 जिसे भोकाल पहचाना जाता है नाम से। साउंड का मामला में इसका अगर बैंड चेंज हो जाए तो दोनों का मैं आप लोग को साउंड सुनाने वाला हूँ। तो चलिए आप लोग को मैं साउंड सुनाता हूँ। तो चलिए आप लोग को BS4 का साउंड सुनाता हूँ पहले। ये आइडियल साउंड है। थोड़ा बटन लेता हूँ। BS6 का साउंड सुनाने वाला हूँ। इसमें बैंड भी चेंज है थोड़ा। इसका साउंड सुनिए, क्या पसंद आएगा आप लोग को बताइएगा कमेंट में ज़रूर।